हमारी जमीन में तो पानी की बारिश होती है, लेकिन बाकी प्लैनेट्स में कैसे बारिश होती है चलो देखते हैं। सबसे पहले आ जाता है मरकरी, जिसमें कोई बारिश नहीं होती। उसके बाद है वीनस, इसके बादल बहुत ज्यादा घने होते हैं और यहाँ पर सल्फ्यूरिक एसिड की बारिश होती है। समझ रहे हो, सल्फ्यूरिक एसिड जिसका एक कतरा भी अगर इंसान पर गिर जाए तो इंसान तो गया। फिर आ जाता है मार्स, जिसमें कोई बारिश नहीं होती। उसके बाद आते हैं जुपिटर और सैटर्न, जिनमें हीलियम गैस की बारिश होती है। हीलियम गैस वही गैस होती है जिससे बलून हवा में उड़ते हैं। नेक्स्ट है यूरेनस और नेपच्यून। इन प्लैनेट्स की तो क्या ही बात है, अकॉर्डिंग टू रिसर्च यहाँ पर प्योर डायमंड की बारिश होती है। अब आप कमेंट में बताओ कि आपका फेवरेट प्लैनेट कौन सा है।